Hello student, I am Neelam Srivastav. Welcome to English class. Yesterday I explained to you about sound of vowel O. Today I will explain to you about the sound of vowel U. So listen carefully and let's start. Vowel U sounds birds. Vowel U sounds birds. U आज हम पढ़ेंगे साउंड बर्ड्स U के बारे में. इसका फोनिक साउंड्स क्या होता है? इसका फोनिक साउंड आ. यू का फोनिक साउंड क्या होता है? आ. ठीक है. पढ़ेंगे हम एस यू एन सन. आपको पढ़ना है एस यू एन सन. ठीक है. सन मीन्स सूरज. तो एस यू एन सन को हम कैसे पढ़ेंगे? एस का फोनिक साउंड क्या होता है? स. यू का मैंने अभी बताया, यू का फोनिक साउंड क्या होता है? आ. ना एन का न. हम कैसे पढ़ेंगे? स अ न सन. ओके. यहाँ पे हम लिखेंगे सन. यू का फोनिक साउंड आ. ध्यान रखिएगा. जे यू जी जग. इसको कैसे पढ़ेंगे? जे का फोनिक साउंड ज अ ग जग. ओके. जग मीन्स जिसमें पानी भरते हैं ना. सी यू पी कप. इसको हम कैसे पढ़ेंगे? सी यू पी कप लिखा हुआ है. कप मीन्स जिसमें आप दूध पीते हो, चाय पीते हो, है ना. इसको कैसे पढ़ेंगे? सी का फोनिक साउंड क्या होता है? का. यू का आ. पी का पा. तो हम पी को पा कहेंगे. अभी हम यहाँ पे लिखेंगे सी यू पी कप. राइट. एच यू टी हट. हट मीन्स क्या होता है? झोपड़ी. ठीक है. एच यू टी हट है तो यहाँ पे एच को हम फोनिक साउंड क्या होता है? एच का ह. यू का आ. टी का टा. तो ह अ ट हट. ऐसे पढ़ेंगे एच यू टी हट. टी का फोनिक साउंड बताया हुआ था मैंने पहले. टी का ट. यू का अ. बी का बा. कैसे पढ़ लेंगे हम इसको? टब. नेक्स्ट इज टब मीन्स जिसमें आप पानी भरते हो, नहाते हो. मग. मग मीन्स जिसको मग बोलते हैं, जो वॉशरूम में होता है. मग. एम यू जी मग. मग का क्या होता है? माँ. एम का माँ. अ जी का गा. यह कैसे लिखेंगे? एम यू जी मग. आर यू जी रग. आर का फोनिक साउंड रा अ ग. आपको इतना ध्यान रखना है कि जो वॉवल्स हैं उनके फोनिक साउंड्स क्या होते हैं? उन्हीं से मिलकर सारे वर्ड्स बने हुए होते हैं, इसलिए उसको ध्यान रखना होगा. आर यू जी रग को हमने कैसे बताया? अब यहाँ पे लिखेंगे आर यू जी रग. रग मीन्स क्या होता है? रग मीन्स क्या होता है? कालीन, है ना. जो कालीन नीचे ज़मीन में बिछाते हैं ना, उसको बोलते हैं. नेक्स्ट में बहुत सारे ऐसे बर्ड्स होते हैं जैसे रन, नट, और भी बहुत सारे बर्ड्स हैं. मैंने ये आपको एग्जाम्पल के तौर पे बताए हुए हैं. और भी बहुत सारे बर्ड्स होते हैं इंग्लिश में. उनको लिखना यहाँ पॉसिबल नहीं है, तो मैंने कुछ लिख के बताए हुए हैं. ये आपको लर्न करने हैं और ध्यान में रखना है इनके फोनिक साउंड्स के साथ. वॉवल यू साउंड्स आज मैंने बताया. हमारे आज वॉवल साउंड ऑफ वॉवल्स जो मैंने बताया है ए ई आई ओ यू, है ना. आज हमारा ये सब कंप्लीट हो गया है. ओके. थैंक यू. हैव अ नाइस डे.